इस छोटे से पौधे को साधारण खरपतवार समझने की गलती मत करना, जिसका नाम क्रीपिंग वुड सॉरल है, जिसे अमृत साक भी कहा जाता है। यह पौधा गांवों की पगडंडियों और घास के मैदानों में आसानी से मिल जाता है। इस पौधे की खासियत ये है कि यह पौधा विटामिन सी का एक अच्छा स्रोत है और इसे स्कर्वी के उपचार में एंटी स्कॉर्ब्यूटिक के रूप में उपयोग किया जाता है। इसके अलावे इसका उपयोग सांप के काटने व खुजली के इलाज में भी किया जाता है। इस पौधे को सुखाकर लंबे समय तक के लिए भी स्टोर किया जाता है। तो अगली बार जब आप इस पौधे को देखें तो इसे पहचानें और इसके फायदों का लाभ